हेलो एवरीवन, आप सभी का आपके अपने चैनल स्टडी लैम्प पे स्वागत है। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको टाइपिंग टेस्ट क्लियर करना है किसी भी एग्ज़ाम का, या फिर आप अपनी टाइपिंग स्पीड इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो आप उसको कैसे कर सकते हैं घर बैठे, और वो भी मिनिमम चार्जेस। मिनिमम चार्जेस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि फ्री में तो आपको पता ही है आजकल कचरा ही मिलता है। ठीक है, अगर आपको सच में क्लियर करना है तो मैं बताऊंगा कि मैंने कैसे क्लियर किया एग्ज़ाम 5 से 6 बार। रेलवेज़ के टफेस्ट एग्ज़ाम जिसमें कि बैक स्पेस भी नहीं होता था यूज़, और एसएससी के एग्ज़ाम्स की टाइपिंग सीएचएसएल सीजीएल कैसे क्लियर की। आप अपने हाई कोर्ट्स जितने भी एग्ज़ाम जेएसए या टीचिंग एग्ज़ाम्स में जो टाइपिंग आती है वो क्लियर कर सकते हैं। उसके लिए कुछ नहीं करना है, आपको गूगल पर जाके RKC नवाडा लिख के सर्च करना है, RKC नवाडा। और खुलने के बाद ये वेबसाइट आपको खुल जाएगी, और यहाँ पे ऑल इंडिया एग्ज़ाम्स जो ये दिख रहा है, इस पर जो भी आपका एग्ज़ाम है, हाई कोर्ट, रेलवेज, एसएससी, मान लीजिए कि आप एसएससी सीजीएल के लिए टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो इस पे एसएससी पे जाइए, और यहाँ पे सीजीएल देखिए कहाँ पे है। सीजीएल आपको टीसीएस इंटरफेस वाला ये रहा, तो इस पर आप जाके क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको रजिस्टर करने के लिए आएगा, आप इसको रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आप ट्रायल वर्जन पे एक बार देखना चाहते हैं, 1 दिन का आप ले सकते हैं, 10 रुपये का शायद इसका चार्ज होगा 1 दिन का, और मंथ का मेरे ख्याल से 100 रुपीज़ का हुआ, और 15 डेज़ का शायद 50 रुपीज़ था। देख सकते हैं, क्या पता बढ़ गया हो, बहुत दिन हो गए, मैंने पहले का अपना ले रखा, अभी तक सब्सक्रिप्शन है, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो लेकिन जो ये वैल्यू है वो वर्थ है जो ये लोग प्रोवाइड करते हैं। तो कुछ नहीं है, यहाँ पे आप साइन इन कीजिए रजिस्टर करके, पेमेंट करने के बाद, और यहाँ पे एक मंथ आएगा सेलेक्ट करने के लिए, जो करंट मंथ आपका भी चल रहा है। मान लीजिए कि आज है 7 मार्च है, तो मार्च में सेलेक्ट करूँगा, और देखेंगे कि ये 7 मार्च में यहाँ पे बहुत सारे टेस्ट हैं, ये 10 टेस्ट है 7 मार्च के लिए। इसी तरह 6 मार्च के भी पुराने जो कल के हैं वो सारे पड़े हुए हैं। तो आप मिनिमम 10 टेस्ट तो है ही, उससे ऊपर ही डलते हैं जैसे जैसे एग्ज़ाम आते हैं। तो आप अपने टेस्ट लगा सकते हैं जितना आपके पास टाइम है लगाने के लिए, और खुद को इम्प्रूव कर सकते हैं। मान लीजिए एक टेस्ट सेलेक्ट करते हैं हम, और स्टार्ट टाइपिंग पर क्लिक करते हैं। मैं फुल स्क्रीन कर लेता हूँ एक बार ताकि अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिले। और फिर जैसे ही आप यहाँ पे स्टार्ट टाइपिंग करेंगे, क्लिक करेंगे इसको, आपकी टाइपिंग शुरू हो जाएगी, और यहाँ पे आप टाइपिंग अपना शुरू कर दीजिए टाइप करना। धीरे धीरे आप, पहले आपकी टाइपिंग स्पीड स्लो होगी, फिर धीरे धीरे आप इम्प्रूव करने लग जाएंगे। अच्छी बात मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो इंटरफेस है, जो ये इंटरफेस देखने के लिए मिल रहा है, ये हूबहू एग्ज़ाम वाला इंटरफेस होता है, जिसके लिए मैं आपको ये वेबसाइट सजेस्ट कर रहा हूँ। क्योंकि एग्ज़ाम में ही सेम ऐसा ही एक बॉक्स मिलेगा जिसके अंदर टाइपिंग आपको देख के आपको पैराग्राफ टाइप करना होगा, और नीचे वाला बॉक्स के जो लेटर होंगे बड़े होंगे, और इसको स्क्रॉल करना होगा। ज़्यादातर दिक्कत ये होती है कि बच्चे लाइन स्किप कर देते हैं, एग्ज़ाम के टाइम पे फोकस नहीं कर पाते हैं, लाइन स्किप हो जाता है, और वहीं पे एरर परसेंटेज बढ़ जाती है। तो इस पे टाइप करने से बिल्कुल एग्ज़ाम वाला टाइपिंग एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा कि कितनी बार आपको इसको एक बार नेक्स्ट पैराग्राफ, मतलब नेक्स्ट लेवल पे जाने में कितनी बार इसको स्क्रॉल करना पड़ रहा है, ये सारी चीज़ें आपको मालूम चल जाएंगी। और फिर इसके बाद आप टाइप करने के बाद यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं इस टेस्ट को, जब आपको पूरा हो जाएगा तो। और सबमिट करने के बाद ये आपको आपके एरर परसेंटेज और जितना आपने की स्ट्रोक टाइप किए हैं वो सारा बता देगा, बिल्कुल उसी एग्ज़ाम के रूल के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करते हुए, हाफ एरर, फुल एरर। तो आप यहाँ परफॉर्मेंस में जाके अपन परफॉर्मेंस आप चेक कर सकते हैं। जैसे ये है, इस वीडियो को शूट करने के लिए मुझे 2-3 बार शूट करना पड़ा क्योंकि कुछ ग्लिच आ जा रहा था, तो ये वही नेगेटिव स्पीड दिखा रहा है। तो ये आपका ये नेट स्पीड, ये आपका कितने एरर है, कितने आपने वर्ड टाइप किए हैं। और ये मेरे पहले के टाइपिंग ये हैं जो मैंने पहले टाइप कर रखे थे, 39 नेट स्पीड आई है, जिसमें मेरे 3 एरर हैं। तो ये है, तो यही है। और आप टाइप करते रहिए, और टाइप करते करते इवेंचुअली आपकी टाइपिंग अच्छी स्पीड हो जाएगी। घर पे ही आपको कहीं सीखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आप खुद देख सकते हैं कि मेरे 40 के आसपास में स्पीड है, इससे ऊपर ही स्पीड है। वो नॉर्मली जो भी है आप करते हुए इम्प्रूव कर सकते हैं अपने आप को, कहीं जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। मैंने भी किया है तो आप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी टाइपिंग इम्प्रूव कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, आप लोग शेयर नहीं करते हैं। थैंक यू वेरी मच, जल्दी आपसे मिलते हैं। जय हिंद।